सो हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बनाने वाले एक वैक्यूम क्लीनर। इसे कैसे बनाते इसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में दिखाई है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। नाउ लेट गेट स्टार्टेड।
फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना एंड कमेंट करना मत भूलना। नाउ इट्स टाइम टू से गुड बाय, सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।